अस्सलाम वालेकुम, मैं मुनीर अहमद। आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल ओवैसी ऑटोज़। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आएगी। आज जो मेरा टॉपिक है, इस किरंग के हवाले से, इसको हम किरंग भी बोलते हैं और वेट भी बोलते हैं और बिगिन भी बोलते हैं। तो आज इसी रिलेटेड मेरा टॉपिक है। तो आपको आज ये मैं आपको समझाऊंगा। और मुझसे कस्टमर भी पूछते रहते हैं कि जब मोटरसाइकिल का बिगिन ख़त्म हो तो वो हमें कैसे मालूम होगा कि हम जो है मुकम्मल इंजन करवाएं। तो सबसे पहले मैं आपको ये बात क्लियर कर दूं, जब इंजन फिट होता है, ये स्टार्ट होता है, उस टाइम इसका बिगिन का आवाज़ जो है वो आता रहता है। वो मालूम होता है कि इसके बिगिन में आवाज़ है। लेकिन जब आप रिंगिंग करवाते हो तो उस टाइम आप इस बिगिन को कैसे चेक कर सकते हैं कि इसमें आवाज़ है या नहीं है, या दोबारा फिट करने के बाद आवाज़ कर सकता है या नहीं कर सकता, वो हम कैसे चेक कर सकते हैं। तो आज उन भाइयों के लिए बेहतरीन टॉपिक है। आज आपको मैं क्लियर बताऊंगा कि आप इस बिगिन को कैसे चेक कर सकते हैं। आप इंजन भी ना खुलवाएं, सिर्फ रिंग खुलवा कर आप इस बिगिन को कैसे चेक कर सकते हैं, वो डिटेल आपको स्टेप बाय स्टेप देने वाला हूं। तो उम्मीद करता हूं ये वीडियो आपको पसंद आएगी। अगर पसंद आए तो मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कर दें, साथ ही खड़े बेल आइकन के बटन को प्रेस कर दें, ताकि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन जो है वो सबसे पहले आप तक पहुंचे। जब कस्टमर गाड़ी खुलवाते हैं तो उस टाइम मैकेनिक से चेक करवाते हैं, जो न्यू मैकेनिक होते हैं उनसे चेक करवाते हैं कि इसका जो है वो बिगिन चेक करें। अगर बिगिन ख़त्म है तो हम इंजन जो है वो न्यू करवा लें। तो आज मैं आपको समझाऊंगा कि आप इस बिगिन को कैसे चेक कर सकते हैं। जो न्यू मैकेनिक होते हैं वो बिगिन को इस तरह चेक करते हैं, ये आप चेक कर सकते हैं। इस तरह साइडों में प्ले चेक करते हैं। हालांकि इसकी साइडों में प्ले नहीं चेक की जाती, या साइडों में प्ले हो तो आप बिगिन बिल्कुल ही ना चेंज करवाएं। तो उसकी जो प्ले होती है, ये सामने साइड से आप इस तरह चेक कर सकते हैं। अगर ये प्रेस करने से आवाज़ आए तो आप जो मुकम्मल इंजन खुलवा कर ये किरंग रॉड जो है ये चेंज करवा सकते हो, बिगिन चेंज करवा सकते हो। लेकिन जो न्यू मैकेनिक चेक करते हैं वो इस तरह करते हैं, ये मैं आपको बता दूं, इस तरह चेक करते हैं। इसका मतलब होता है जो साइडों में प्ले होती है वो मोबिल के लिए होती है, जो मोबिल निकल कर रिंग पिस्टन में आता है। अगर ये प्ले ना हो तो रिंग पिस्टन में मोबिल नहीं आएगा। जो इस साइड से मोबिल आता है, ये मैं आपको क्लियर दिखा दूँ, इस साइड से जो मोबिल आता है वो हेड के लिए आता है। लेकिन इसमें जो मोबिल आता है वो क्लच बक्से से होते हुए यहाँ से आके रिंग पिस्टन में आता है। तो इसी की जब प्ले होती है तो ये ऑयल के लिए होती है, ताकि रिंग पिस्टन में मोबिल जाए और बिगिन को भी मुकम्मल मोबिल आता रहे। तो इसकी जो प्ले होती है इसलिए होती है। लेकिन जब आप इंजन मुकम्मल खुलवा लेते हो, खुलवाने के बाद आप इसको कैसे चेक कर सकते हो। खुलवाने के बाद आप इस तरह चेक कर सकते हो, इस तरह पकड़कर आप ऊपर से जो है वो मुक्का लगा कर चेक कर सकते हो। अगर ये आवाज़ आए तो इसका बिगिन जो है वो ख़त्म होता है, ये आप आवाज़ भी सुन सकते हो। तो इस तरह जो है इस बिगिन को चेक किया जाता है जो ख़त्म होता है। अगर आप इंजन ने नहीं खुलवाया, सिर्फ रिंग पिस्टन खुलवाया, तो आप उसी को भी इसी तरह चेक कर सकते हैं जो इंजन में फिट होता है। रिंग खुलवाने के बाद आप इसी तरह चेक कर सकते हो। तो इसी की जो चेकिंग होती है वो इसी तरीके की जाती है। तो इस प्ले का ये मतलब नहीं है कि ये प्ले है तो इसका बिगिन जो है वो ख़त्म है, राड हम चेंज करवा लें। इसी की प्ले आप न्यू डलवा कर जब चेक करोगे तो इसी की प्ले भी लाजमी इतनी वो जो है रखी जाती है। ये प्ले होती है एल के लिए। तो अगर आप मोटरसाइकिल खुलवाएं इस टाइप की प्ले हो तो आपने मुकम्मल इंजन जो है वो कभी भी नहीं खुलवाना। आपने इस तरह चेक करके फिर आपने बिगिन जो है वो चेंज करवाना है। तो उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर पसंद आई हो तो मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कर दें, ताकि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। इसी वीडियो के साथ ओवैसी ऑटोज़ को दीजिए इजाज़त। मिलते रहेंगे किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।